तो कल रात को KGF चैप्टर 2 मूवी देख रहा था और क्या देखता हूँ, रॉकी भाई आते हैं डेंजर बोट लेके और लेके आने के बाद यहाँ पर लिखा रहता है 2 साउंड इफेक्ट्स के बारे में जो बेहतरीन साउंड इफेक्ट्स है, आपको आपके वीडियोस के अंदर लगानी चाहिए। क्या है तो आज मेरा 3 चेंज कर गई 46 फॉर कंट्री 1 के सब्सक्राइबर्स। तो आज बताऊंगा ये 2 मतलब साउंड इफेक्ट्स क्या है और कहाँ से मिलेगा ये भी बताऊंगा। पहला साउंड इफेक्ट्स है मतलब कैमरा शटर और नंबर 2 है माउस क्लिक और ये दोनों साउंड इफेक्ट्स आपको पिक्सेल वेबसाइट के अंदर मिल जाएगा, आप जाकर डाउनलोड कर सकते हो। और हाँ, ये दोनों डाउनलोड करने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, मेरे इंस्टाग्राम को फॉलो भी कर